एक अच्छा मोटो ब्लॉग बनाने में सबसे बड़ा हाथ उसकी ऑडियो का होता है। और वीडियो तो आप शूट कर लेते हो, बट ऑडियो का जो मेन रोल होता है वो सबसे ज़्यादा होता है कि आपके हेलमेट में कोई विंड तो नहीं आ रही, या वॉइस जो है आपकी जो नॉइस है वो फट तो नहीं रही, या आपकी आवाज़ फट तो नहीं रही। तो इस चीज़ का सबसे बड़ा रोल होता है। तो आज मैं टाइम निकाल कर आप लोगों के लिए एक वीडियो ऐसी बनाने लगा हूँ, जो नए बिगनर हैं, जो नए मोटो ब्लॉगिंग शुरू सेटअप करने लगे हैं। मेरे को बहुत सारे कमेंट किए गए हैं कि भैया एक हेलमेट के ऊपर और एक गोप्रो के ऊपर आपके एक वीडियो बनाई जाए। तो आज उसी पर हम एक वीडियो बनाएंगे कि अच्छा मोटो ब्लॉग सेटअप करने के लिए आपको क्या क्या करना पड़ेगा। तो उसमें 3-4 पॉइंट्स है जो मेन पॉइंट हैं, तो जो मैं अभी आपको फटाफट बताऊंगा। और सबसे पहला पॉइंट है जो मोटो ब्लॉगिंग है आपके लिए, आपके पास सबसे बढ़िया पहले तो हेलमेट होना चाहिए, जो चिन पैड के साथ होना चाहिए, क्योंकि उसका सबसे बड़ा रोल होता है। और सेकंड चीज़, वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी होनी चाहिए। गोप्रो आप यूज़ कर रहे हो या आप एक्शन कैमरा यूज़ कर रहे हो, गोप्रो का एंगल कैसा है, आप किसी हिसाब से अपने गोप्रो को सेट करके और हेलमेट के ऊपर आप लगाकर अपलोड रहता है। और तीसरी चीज़, ऑडियो। आप गोप्रो में ऑडियो जो आपकी है वो कैसे रिकॉर्ड हो रही है, अच्छी रिकॉर्ड हो रही है कि नहीं रही, क्योंकि उसके लिए आपको बढ़िया माइक लेना पड़ेगा, बढ़िया हेलमेट लेना पड़ेगा। तो ये 3-4 बातें हैं, इसके ऊपर आपको पूरा प्रॉपर ध्यान देना पड़ेगा अगर आप मोटो ब्लॉगिंग सेटअप शुरू कर रहे हो और मोटो ब्लॉगिंग करने लगे हो। देखो, हमें भी 6-7 महीने लगे इन चीज़ों को सीखने के लिए। अभी भी 60-70% जी सीखे हैं। जितने को सीखे हैं आप हमारी वीडियोज़ में देख सकते हो। जो सबसे बड़ा रोल होता है वो होता है गोप्रो के एंगल का। तो आपने एंगल कैसे सेट कर रखा है। कुछ मोटो ब्लॉगर है जो वो गोप्रो को ऐसे भी लगाते हैं, इसको नीचे भी लगाते हैं, इसको हेलमेट के ऊपर भी टैग कर लेते हैं और साइड पे भी कर लेते हैं। तो मेरे को वो थोड़ा सा अच्छा नहीं लगता देखने में। देखो, आप अगर अच्छा मोटो ब्लॉगर देख रहे हो, किसी को आप वीडियो देख रहे हो, तो उसका एंगल बहुत बढ़िया आना ज़रूरी है। क्योंकि सामने से देखो आपको बाइक का कंसोल भी दिख रहा है और सारा का सारा सेटअप, सामने का जो आसमान भी दिख रहा है और सामने का वाइड एंगल वाला व्यू प्रॉपर आ रहा है। तो वो ही वीडियो की एक जो क्वालिटी है ना आपकी, बहुत अच्छी जो बना के रखेगा और व्यूवर्स को आपको ना साथ में जोड़ के रखेगा। कि अगर आपका वो ब्लॉग देख रहे हैं, आपने कोई भी कंटेंट बनाया है, तो उसको बहुत अच्छा लगेगा कि सामने का व्यू बहुत बढ़िया आ रहा है। तो कुछ लोग क्या करते हैं जी, जो गोप्रो का एंगल है कुछ इसी हिसाब से यूज़ करते हैं कि टैंक दिख रहा है और सामने का ये दिख रहा है, आगे आसमान नहीं दिख रहा आगे की। कुछ व्यूवर्स ऐसे यूज़ करते हैं गोप्रो को। तो मेरे को ये वाला एंगल बिल्कुल भी बढ़िया नहीं लगा। और कुछ इस तरह से यूज़ करते हैं कि आगे का सिर्फ ये वाला वाइज़र दिख रहा है और आसमान दिख रहा है और आपका बाइक का टैंक नहीं दिख रहा। और ये वाला मेरे को एंगल भी इतना बढ़िया लगा। जो मेरे वाला एंगल है वो मैं हमेशा ऐसे ही यूज़ करता हूँ कि ये आप चेक कर रहे हो कि बाइक का टैंक भी दिख रहा है, आगे का कंसोल प्रॉपर दिख रहा है। तो ऐसे इसे में क्या है कि व्यूवर्स को जो देखना अच्छा लगता है और वो हमारे साथ जुड़े रहते हैं और प्रॉपर हमारी वीडियो प्रॉपर वॉच करते हैं। तो ये वाला थोड़ा कॉन्सेप्ट है, मेरे को अच्छा लगा था। तो आपको भी मैं पूरी डिटेल में बताऊंगा कि इसका सेटअप आपको कैसे करना है और गोप्रो की सेटिंग्स आपको कैसे करनी है। तो आगे चल के मैं आपको पूरा प्रॉपर इसकी डिटेल्स में आपको बताता हूँ। तो सबसे बड़ी जो मेन रोल होता है वो होता है हेलमेट का, और उसके बाद रोल आता है ऑडियो का। ठीक है जी, अगर ये चीजें नहीं होंगी तो आपका मोटो ब्लॉग अच्छा सेटअप नहीं कर पाएगा। मैं जो हेलमेट यूज कर रहा हूँ, ये कर रहा हूँ एक्सोर का, जो कि मैंने 4500 और या 5000 के करीब मैंने ये वाला हेलमेट लिया था, जिसपे मैंने अपना सारा मोटो ब्लॉगिंग सेटअप कर रखा है। तो इसके बारे में मैं आज पूरी फुल डिटेल में बताऊंगा, और गोप्रो के बारे में बताऊंगा, गोप्रो की आपको सेटिंग कैसे करनी चाहिए और गोप्रो कैसे अटैच करना है। अगर आपका मोटो ब्लॉग जो आप कर रहे हो, व्यूवर्स आपके साथ जुड़े हैं, जो आपको देखना पसंद कर रहे हैं, तो वो किसी हिसाब से आपको देखना पसंद करते हैं। आपका व्यू है जो सामने का, पिक्चराइजेशन आप पूरी रेडी करते हो और अपना कंटेंट तैयार करते हो, तो वो कैसा दिख रहा है। तो ये बहुत बड़ा रोल होता है इन 3 चीजों का। तो इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल साहिल कमरा ब्लॉग्स में आपका फिर से एक बार स्वागत है। जय श्री राम, जय श्री बालाजी। तो शुरुआत करते हैं अब सबसे पहले हेलमेट से करेंगे। जो मैंने हेलमेट लिया है, ये कौन सी कंपनी का है और कौन सा मॉडल है, इसके बारे में फुल डिटेल में आपको बताता हूँ। और मोटो ब्लॉगिंग में इसका क्या रोल है मेन, उसके बारे में बताऊंगा मैं आपको सारा कुछ। एक्सोर का जो हेलमेट है ये मेरे ड्यूर वाइजर के साथ है, एरोडायनेमिक डिजाइन के साथ, और जिसका मॉडल है एपेक्स डॉट FM VSS 218। ये जो मैंने हेलमेट लिया था, ये मैंने 4500 का लिया था। तो ये मेन मैंने लिया था विंड नॉइस के लिए, कि मेरे हेलमेट में विंड बिल्कुल भी ना आए, तो जिससे मेरा मोटो ब्लॉग अच्छे से बन सके। क्योंकि जब आप मोटो ब्लॉग करते हो तो आपका मेन काम इस चीज का होता है कि आपके पास हेलमेट अच्छा हो, क्योंकि हेलमेट अच्छा नहीं होगा तो आपको विंड बहुत ज्यादा आएगी और आपका जो वीडियो तो आप अच्छी शूट कर लोगे, जब आपकी ऑडियो आएगी ना तो वो पूरी फटी हुई आएगी। जैसे तो हेलमेट का मेन रोल रहता है। तो ये मैंने ग्राफिक्स वाला हेलमेट लिया था, बट मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा कि अगर आप हेलमेट लेने जा रहे हो मोटो ब्लॉगिंग के लिए, तो मैंने ये 4500 लगाए थे, तो आप 2000 रुपये और एक्स्ट्रा लगा के MT पे भी जा सकते हो, LS2 पे भी जा सकते हो। बिकॉज एक्सोर के हेलमेट पे मैं आपको सजेस्ट नहीं करूंगा। ये आपकी आवाज तो प्रॉपर रिकॉर्ड कर लेगा, बिकॉज उसका रीजन क्या है, ऑडियो का।
ऑडियो में क्या है, आपको माइक अच्छा लेना पड़ेगा। ये आवाज तो आपकी अच्छी रिकॉर्ड करेगा, बट आपको डिस्टर्बेंस इतनी ज्यादा होगी जब हाईवे पे आप मोटर ब्लॉक नहीं भी कर रहे अगर 100 की स्पीड पे भी आप अगर बाइक चला रहे हो, तो आपको विंड की इतनी ज्यादा डिस्टर्बेंस करेगा ना, आपके कान एक बार तो दर्द करने लग जाएंगे, आपको 50-60 किलोमीटर के बाद उतर के हेलमेट उतारना ही पड़ेगा। तो मैं सजेस्ट करूंगा कि अगर आप मोटर ब्लॉगिंग शुरू करना चाहते हो ना, तो पैसा जहां इतना खर्च कर रहे हो वहां थोड़ा सा और खर्च करो, कि LS2 या MT और भी बहुत से ब्रांड आते हैं बड़े, SMK भी आता है। तो अगर कोई पर्सनली यूज करता है तो इन तीनों के बारे में मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना कि उस कितनी बढ़िया उसकी परफॉर्मेंस है। बिकॉज एक्सोर के हेलमेट में तो मैं सजेस्ट करूंगा कि मैं नहीं, आप मत लो एक्सोर के हेलमेट जितने भी आते हैं। विंड की प्रॉब्लम मोटर ब्लॉगिंग के रिलेटेड बहुत ज्यादा इसमें आती है। तो दूसरी बात करेंगे हम लोग माइक की। तो मैंने माइक कौन सा इसमें लगा रखा है, मैंने माइक लगा रखा है सोनी का ECM LV1, जो कि 1850-1900 की करीब ऑनलाइन भी मिल जाता है। अगर आप कहीं पे रह रहे हो, अगर जहाँ पे एक्सेसरीज मिलती है, अगर मोटर ब्लॉगिंग है तो वहां से आपको इजीली मिल जाएगा। ये स्टीरियो का माइक है, डबल माइक है ये। इसके बारे में मैं भी आपको फुल डिटेल में बताता हूँ। अब बताता हूँ मैं आपको एक माइक और, मानियो AU400, इसकी परफॉर्मेंस बहुत बढ़िया है। अगर आप लोकल राइड कर रहे हो ना, तो 60-70 की स्पीड पे आपको इतनी अच्छी वॉइस ये देगा। ये थोड़ा सा ब्रेक हो गया तो इसकी वजह से मैं अब इसको यूज नहीं कर रहा। तो एक्स्ट्रा मैंने एक और अभी ऑनलाइन ऑर्डर किया हुआ, लेके रखूंगा, क्योंकि कई बार होता है कई एक माइक नहीं चल रहा तो आप राइड कर रहे हो, तो माइक का ही मेन काम होता है, ऑडियो का ही मेन काम होता है। वीडियो तो आप शूट कर लोगे, वीडियो तो गोप्रो से आपकी शूट हो जाएगी या कोई भी एक्शन कैमरे से भी आपकी शूट हो जाएगी, बट मेन काम तो माइक का ही होता है। अगर माइक अच्छा नहीं है तो आपकी वीडियो पूरी की पूरी खराब हो जाएगी, आपका कॉन्फिडेंस लेवल बिल्कुल जीरो हो जाएगा। और इसमें सबसे मेन चीज जो होती है ना, अगर आप हेलमेट लेने जा रहे हो मोटर ब्लॉगिंग के लिए, और सबसे पहले मेन चीज जो आपने देखनी है, उसमें चिन पैड होना बहुत जरूरी है। अगर चिन पैड उसमें नहीं है, अगर आप हेलमेट ले रहे हो कोई 1000-2000 रुपए का, तो चिन, अगर आप छोटे मोटर ब्लॉगिंग से शुरू कर रहे हो कि एक बार इतना पैसा नहीं लगाना, तो पहली बात तो भैया वो इतने 2000 रुपया भी आप वेस्ट मत करो। जो भी हेलमेट ले रहे हो, अगर आप मोटर ब्लॉगिंग के रिलेटेड ले रहे हो, ये सारा सेटअप जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये मोटर ब्लॉगिंग के रिलेटेड बता रहा हूँ कि अगर आपने गोप्रो लगाना है या एक्शन कैमरा लगाना है, वो किस कैसे लगेगा और क्या उसका बेनिफिट रहेगा, और क्यों कैसे वो वीडियो शूट करेगा और कैसे रिकॉर्ड करेगा, उसके रिलेटेड ये वीडियो बन रही है। तो चिन पैड पहले तो होना बहुत जरूरी है। अगर चिन पैड नहीं होगा तो आपका मोटर ब्लॉगिंग सेटअप बिल्कुल जीरो रहेगा। अगर बहुत अच्छा हेलमेट में आप जा रहे हो 40-50 हजार में, तो उसका मेरे को पता नहीं है, क्योंकि कई ब्लॉगर्स को मैंने देखा है चिन पैड के बिना भी वो ब्लॉग कर रहे हैं, बट उनकी बिड नहीं आती है। तो वो कैसे कर रहे हैं मेरे को पता नहीं है, वो उसके बारे में मैं आपको नहीं बता पाऊंगा। बट मैं जो पर्सनली जो बिगिनर हैं, जो नए मोटर ब्लॉगिंग शुरू करने लगे हैं, जो नया सेटअप अपना करने लगे हैं, तो हेलमेट के नीचे चिन पैड होना बहुत जरूरी है। ये हेलमेट के पैडिंग वगैरह तो बहुत बढ़िया है, मैंने LS2 भी डाल के देखा है, MT भी डाल के देखा है, पैडिंग सेम ही है ऑलमोस्ट। बस इसमें एक ही नेगेटिव पॉइंट है विंड की। विंड भैया बहुत ज्यादा आती है, विंड के से तो मैं कहता हूँ परेशान हो गया हूँ। अभी मैं इसको चेंज करूंगा, LS2 का ही मैं हेलमेट लूंगा। और इसमें एक बेनिफिट भी हर हेलमेट में दिया होता है, अगर आपको विंड के लिए चाहिए तो आप फ्रंट से इसको खोल दोगे तो आपको हवा थोड़ी बहुत इधर से भी आएगी। अगर ये आप मोटर ब्लॉगिंग करते टाइम इसको खुला छोड़ देते हो, तो आपकी सारी ऑडियो फट जाएगी, विंड के कारण आपकी सारी ऑडियो खराब हो जाएगी। एक इसको बंद करके रखना है, मेन सबसे बड़ा पॉइंट ये है कि फर्स्ट पॉइंट इसको बंद करके रखो। दो ऊपर भी दे रखे हैं विंड के लिए, तो इसको आप थोड़ा बहुत अगर खोल के भी रखते हो तो इतना इफेक्ट नहीं पड़ता आपकी ऑडियो में। तो अदरवाइज अगर आप ये खोल के रखते हो और वीडियो शूट कर रहे हो, तो आपकी ऑडियो बिल्कुल भैया खराब हो जाएगी। और चिन पैड होना जरूरी है मोटर ब्लॉगिंग अगर आप कर रहे हो। और दूसरी बात करेंगे अब हम इसके माइक की। मैं माइक कौन सा यूज कर रहा हूँ, माइक कर रहा हूँ मैं सोनी का स्टीरियो डबल जो माइक है। इसका सेटअप मैंने कैसे लगा रखा है ये आप चेक करो, ये वीडियो में आपको दिख रहा होगा। ये मैंने डेड कैट के साथ यहाँ पे फिट कर रखा है, हर बंदे का अपना अपना सेटअप है। तो ये आपको दिख रहा होगा, ये मैंने यहाँ पे लगा रखा है। कई लोग क्या करते हैं, यूज करते हैं बिल्कुल इसके चिन पैड के ऊपर रखते हैं। मैं चिन पैड के ऊपर नहीं रखता, मैं यहाँ पे पैडिंग के बीच में थोड़ा सा इसको मैंने अटैच करके रखा हुआ कि बाहर ना निकले, और टेप किया हुआ है। क्योंकि फ्रंट पे मैं इसलिए नहीं रखता, कई बार होता है हम लोग मोटर ब्लॉक कर रहे हैं, जो सांस भी ले रहे हैं ना, तो वो भी रिकॉर्ड हो रही है। तो मैं थोड़ा सा साइड पे रखता हूँ, एक तो हवा का जो है वो नहीं उस पर पड़ती, और वीडियो अच्छे से रिकॉर्ड होती है। होगा कि मेरा डेड कैट के साथ ये लगा हुआ है। तो ये वाला मेरा सोनी वाला माइक है जो मैंने अटैच इसमें कर रखा है, जो कि 1800-1850 रुपए का आपको ऑनलाइन भी मिल जाएगा। मैं लिंक भी डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। और एक माइक ये मेरे पास ये था, मानियो AU400, इसका बॉक्स मेरा गुम हो गया और ये थोड़ा सा वायर भी इसकी कट गई थी, तो ये मैं इसको यूज नहीं अब कर रहा।
तो ये भी बहुत बढ़िया है। अगर आप इतने पैसे नहीं लगाना चाहते, 1800-1850 रुपया माइक पे लगाना पड़ेगा मेरे को, तो स्टार्टिंग में आप मेरे को अच्छा सा बताओ, तो मानियो AU400 आप ये ले सकते हो। ये डेड कैट के साथ ये देखो मैंने टेप कर रखा है और इसको सेट कर रखा है। तो ये भी मेरा पहले, मैं इसको पहले यही यूज करता था। इसकी ऑडियो बहुत अच्छी रिकॉर्ड होती है। ये 400 370 या 400 रुपए का आपको ये आइटम मिल जाएगी। मैं पर्सनली सजेस्ट करूंगा, अगर आप नए मोटो ब्लॉगर हो तो आप स्टार्ट इसी से करो। बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस है, लोकल आपको बहुत बढ़िया परफॉर्मेंस देगा और बड़ी राइड पे भी आपको अच्छी देगा। जहां विंड ज्यादा आएगी वहां पे आपको ये थोड़ी सी प्रॉब्लम देगा, बट इतना नहीं इफेक्ट डालेगा। अच्छा है, ये 400 रुपए की आइटम है, या अगर आप ये भी ले सकते हो। और 50-60 रुपए की ये डेड कैट है ये भी आप लगा सकते हो। तो ये मैंने टेप कर रखी है, टेप करके प्रॉपर इसको सेट कर रखा है। तो अभी ये मैं यूज नहीं करता क्योंकि बिकॉज ये थोड़ा सा ब्रेक हो गया था। तो ऐसे ही मैंने सोनी का भी है, दोनों साइड उसके दो माइक है, एक इधर एक इधर, दोनों साइड मैंने डेड कैट लगा रखी है और अच्छे से उसको सेट कर रखा है। तो जो उसकी सेटिंग है वो पैडिंग के बीच में आप टेप ऐसे रोल करके वायर को ये देख सकते हो, ऐसे रोल करके पैडिंग के बीच में करके, और अपने अकॉर्डिंग ही आपने चिन पैड के ऊपर रखना है या आपने चिन पैड के थोड़ी सी साइड पे रखना है। वो आप पे डिपेंड है कि आप कैसे कंफर्टेबल हो। जैसे मैंने तो साइड पे रखा हुआ है तो मैं उससे कंफर्टेबल हूँ कि मेरी आवाज अच्छे से रिकॉर्ड होती है। वो आप पे डिपेंड है, आप जैसी भी सेटिंग कर सकते हो। तो इसको रैप करो ऐसे और पैडिंग के बीच में उठाओ और इसको नीचे से अपने गोप्रो या एक्शन कैमरा जो भी आप यूज करते हो उसके साथ लगा सकते हो। दो चीजें मैंने आपको क्लियर कर दी, हेलमेट आपको कौन सा लेना चाहिए और दूसरा मैंने आपको माइक के बारे में बता दिया। और मेन पॉइंट आ जाता है वीडियो का। वीडियो का जो मेन रोल होता है वो मैं यूज कर रहा हूँ GoPro 10, ये वाला GoPro 10, और लाजिया का इसका केस है। और माइक अडाप्टर मैंने अलग से ले रखा है ये सारा, और ये चिन पैड और एक्सटेंडर सारा। ये चिन पैड गो हेलमेट के ऊपर भी मेरा लगा हुआ है ब्लू आर्मर का। ये 400 रुपए की आइटम है। इससे ये बेनिफिट है, कई बार होता है वो स्टेप वाला भी आता है, मैं यूज नहीं करता क्योंकि इससे वाइजर अच्छे से बंद नहीं होता, तो विंड की बहुत ज्यादा प्रॉब्लम आती है। अगर आप ले रहे हो तो ये 400 रुपए की आइटम है, आप ये लगाओ, ये आप अटैच करोगे क्योंकि ये गोप्रो की का ही ये माउंट है। तो इस ये गोप्रो के साथ ही फ्री आता है, इसके साथ ये मैंने अटैच किया और अपना सेटअप ऐसे किया। तो मैं जो यूज करता हूँ गोप्रो, मैं अपना एंगल करता हूँ इसी हिसाब से यूज, ये वाला। और ये मेरी माइक की वायर होती है, इसको इसी अकॉर्डिंग यहाँ पे अडॉप्टर में लगा के, तो मैं इसी अकॉर्डिंग ही इसको यूज करता हूँ क्योंकि ये सेटअप मेरे को सबसे बेस्ट लगता है। हेलमेट डाल के शूट कर रहे हो, एक तो आप ये जो स्क्रीन है ना, ये बिल्कुल आपके फेस ऐसे होता है तो आपको दिखाई देती है। तो जैसे स्टार्टिंग में भी वीडियो डाली थी तो आप देख ही सकते हो कि मैंने 3 एंगल से बनाया था। कुछ लोग अपने अपना अकॉर्डिंग ही शूट करते हैं, किसी को कैसे रहता है, कुछ लोग ऐसे भी शूट करते हैं। तो कुछ लोग ऐसे, मैं इस टाइप से यूज करता हूँ। कुछ लोग ऐसे उल्टा लगा के भी यूज करते हैं, ये वाला एंगल भी देखते हैं। कुछ साइड पे करके भी करते हैं, कुछ ऊपर भी लगा लेते हैं। तो जो बेस्ट है ना, जो अगर आपको व्यूवर्स को आपको दिखाना है कि मेरे को बहुत बढ़िया एंगल देखना है भैया और बहुत बढ़िया जो शूट करे, तो वो बेस्ट एंगल यही रहेगा कि आप इसको ऐसे लगाएं और इस अकॉर्डिंग ऐसे ही इसको शूट करें। ये सबसे बेस्ट एंगल रहता है। आपका जो बाइक का टैंक है वो भी आपको प्रॉपर दिखने को मिलेगा। आगे बाइक का जो पूरा प्रॉपर बेस है वो प्रॉपर हैंडल, मीटर और वाइजर और सामने का व्यू प्रॉपर आएगा। तो रोड भी आपको प्रॉपर दिखाई देगी। तो ये वाला एंगल बिल्कुल बेस्ट रहेगा। तो अब बात करेंगे गोप्रो की सेटिंग्स की। गोप्रो में आपको सेटिंग्स क्या करनी चाहिए जो आपकी वीडियो की क्वालिटी बहुत अच्छी करे, और क्या आपको एंगल रखना चाहिए और कितना सुपर व्यू करना चाहिए और कितना नहीं करना चाहिए, वो सारे डिटेल्स में अभी आपको इसके बारे में बताता हूँ क्योंकि मेरे को बहुत टाइम लग गया ये चीज़ें सीखने में। और कुछ वीडियोस देख के भी मैं सीखा हूँ, टू बी फ्रैंक, ऐसे झूठ नहीं बोलूंगा। तो मैं जो गोप्रो में एंगल यूज करता हूँ, मेरे को काफी सारी वीडियोस में पूछा गया कि भैया आप कैसे एंगल यूज करते हैं, और सारा का सारा मैं भी आपको डिटेल्स में बताता हूँ। तो ये हमारा गोप्रो जो कि मैंने केस में से निकाल दिया है। तो अभी तो ये सारी चीजें तो मैंने आपको बता ही दी है। तो अब बात करते हैं गोप्रो में सेटिंग्स कैसे करते हैं। तो ये सेटिंग्स जो मैंने अपनी कर रखी है तो वो मैं आपको साथ शेयर करूंगा। तो ये है मेरा GoPro 10 जो मैंने केस में से निकाल दिया, जो छोटा सा है बिल्कुल। तो इसकी मैं अभी आपको सेटिंग्स दिखाता हूँ तो वो कि किस हिसाब से करनी है। तो ये मेरा GoPro है जो मैंने सेटिंग्स कर रखी हैं। तो ये सारा मैंने इसके ऊपर, स्क्रीन के ऊपर आप देख रहे हो, मैंने स्क्रीन गार्ड भी इसके ऊपर लगा रखा है और फ्रंट पे भी लगा हुआ है, यहाँ पे भी स्क्रीन गार्ड लगा हुआ है, और डिस्प्ले डिस्प्ले के ऊपर भी मेरा स्क्रीन गार्ड लगा हुआ है। मेमोरी कार्ड का 3 घंटे 47 मिनट की अभी दिखा रहा है, शूट करेगा। तो ये इसका जो साइन आ गया, ये बैटरी का आ गया 79% अभी बैटरी पड़ी है। तो जो मैं शूट करता हूँ वो मैं करता हूँ, तो स्टैंडर्ड मोड पे मैं इसको यूज करता हूँ 1080 60 फ्रेम पर सेकंड। और सुपर व्यू मैंने कर रखा है। सुपर व्यू मैंने इसलिए कर रखा है क्योंकि सामने का वो जो बाइक आप तो चलाते हो तो पूरा वाइड एंगल आता है। तो सुपर व्यू यहाँ से भी आप सेट कर सकते हो, 2x मैंने अभी किया हुआ है।
तो ये मैंने 2x कर रखा है, 2x स्लोमो, 62x का मतलब होगा 120 पे हो गया। तो ये वाला मैं 2x पे इसको करके रखता हूँ। तो इसके बाद बात करेंगे सुपर व्यू की। ये सुपर व्यू बता रहा है मेरा सुपर व्यू ऑन है, ये आप देख सकते हो पूरा ऊपर मैंने ये कर रखा है। तो सुपर व्यू में आप देख रहे हो कि पूरा सामने का मेरे को व्यू प्रॉपर दिख रहा है। तो ये मैंने लीनियर पे कर दिया, ये लीनियर किया, ये पास में आ गया। और नैरो में करोगे तो आप बिल्कुल ये पास में आ जाओगे। तो मोटो ब्लॉगिंग शूट करने के लिए आप सुपर व्यू का ही यूज करो, क्योंकि आपका सामने का जो एंगल है वो प्रॉपर दिखाई देगा, आपके बाइक का कंसोल भी प्रॉपर दिखाई देगा, हैंडल दिखाई देगा, और सामने का व्यू पूरा वो कैप्चर करेगा, रोड को पूरा वो कैप्चर करेगा। तो मैं तो सुपर व्यू ही यूज करता हूँ। तो मेरी सेटिंग ऐसी रहती है, बाकी कई मोटो ब्लॉगर कैसे यूज करते हैं मेरे को नहीं पता, बट मैं सुपर व्यू पे ही करके रखता हूँ। तो आगे की सेटिंग जो है मैं आपको बताता हूँ। ये सारी सेटिंग्स इसके में इसमें आ गई। स्टैंडर्ड 1080 सुपर व्यू, एक्टिविटी सुपर व्यू, सिनेमैटिक ये 5.3, 30 लीनियर, अल्ट्रा स्लोमो, और बेसिक जो मैं यूज़ करता हूँ वो स्टैंडर्ड में ही करता हूँ। आप इसमें जाके भी अपनी सेटिंग्स चेंज कर सकते हो। जैसे यहाँ पे आप 4K भी कर सकते हो, ये 4K की सेटिंग आ गई। कितने पे आपने आपने इसको शूट करना है, 120 पे या 60 पे करना है। तो ये मैनुअल भी आप इसमें सारी सेटिंग्स कर सकते हो। तो मैं जो सेटिंग्स करता हूँ वो 1080 पे ही शूट करता हूँ। मेरी वाली सेटिंग्स यही रहती है। तो मोटो ब्लॉगिंग में मैं सजेस्ट करूंगा आप 1080 फ्रेम पर सेकंड 60 ही करके रखो, क्योंकि बहुत अच्छा शूट करता है। और जो मेमोरी कार्ड की जो मेमोरी है वो भी कम लगती है, क्योंकि 4K पे अगर आप शूट करोगे तो वो जल्दी ही आपका बैटरी बैकअप भी खत्म कर देगा, और आपको कहते हैं स्पेस भी मेमोरी कार्ड में कम मिलेगी। लेंस से मैंने वो जो वाइड कर रखा है वो मैंने सुपर व्यू पे ही कर रखा है, जो मैंने आपको पहले आगे दिखाया था। तो ये वाला, और हाइपर स्मूथ मैंने स्टैंडर्ड ही कर रखा है, मैंने बूस्ट पे नहीं कर रखा, क्योंकि जो वीडियो की क्रॉपिंग होती है ना वो बहुत ज्यादा हो जाती है और वो फटने लग जाती है। तो आप भी इसको स्टैंडर्ड पे ही रखिए। तो आगे मैंने शेड्यूल कैप्चर मैंने ऑफ रखा हुआ है, ड्यूरेशन 5 मिनट की रखी। कई बार होता है हमारा गोप्रो ऑन ही रह जाता है, तो वो वीडियो काफी देर की 8-10 मिनट की शूट कर जाता है। तो मैंने वो 5 मिनट की ड्यूरेशन ही लगा रखी है, कि इनकेस कई बार आपका गोप्रो ऑन रह गया तो वो 5 मिनट से ऊपर शूट ना करे, अपने आप ऑटोमेटिकली बंद हो जाएगा। तो शेड्यूल कैप्चर मेरा ऑफ है, ड्यूरेशन मैंने 5 मिनट की लगा रखी है, हिंट साइड मैंने ऑफ रखा हुआ है, टाइमर मैंने ऑफ रखा हुआ है, जूम मैंने 1.0x पे रखा हुआ है। तो ये तो आगे स्टैंडर्ड सेटिंग। तो आगे करते हैं प्रो ट्यून के बारे में। तो इसमें क्या होता है, अब बात करते हैं प्रो ट्यून के। प्रो ट्यून में होती है वीडियो की क्वालिटी की। वीडियो की क्वालिटी आपकी कैसे आती है, तो बिट रेट मैंने हाई रखा हुआ है। इससे क्या होता है कि वीडियो की जो साइज होता है वो बड़ा होता है, और वीडियो की क्वालिटी अच्छी आती है, तो इसलिए मैंने बिट रेट हाई पे रखा हुआ है। तो उसके बाद बात करेंगे शटर की। शटर मैंने ऑटो रखा हुआ है, कि गोप्रो अपने अकॉर्डिंग ही उठा लेता है ये। उसके बाद बात करेंगे ईवी। ईवी मैंने जीरो रखा हुआ है, क्योंकि वो गोप्रो के ऊपर ही छोड़ा हुआ है कि वो अपने हिसाब से एडजस्ट कर ले। वाइट बैलेंस मैंने ऑटो कर रखा है। आईसो मिनिमम 100 मैंने इसलिए रखा हुआ है, और आईसो मैक्स मैंने 1600 रखा हुआ है। इसलिए रखा हुआ है कि नाइट नाइट को ये अपने अकॉर्डिंग ही कैप्चर कर लेता है। कई बार होता है इतनी अच्छी वीडियो नहीं शूट कर पाता, तो ये मैंने इसके ऊपर ही छोड़ रखा है। आईसो मैंने 100 और आईसो मैक्स मैंने 1600 पे मैंने ये कर रखा है। तो आईसो आप मेन मैक्सिमम जो रखोगे ना तो वो 1600 पे रखो। 800 पे भी करोगे ना तो रात को ये कई बार शूट ना ग्रीनी सा कर देता है, तो इतना बढ़िया व्यू नहीं आ पाता। तो मैंने इसको 1600 पे ही कर रखा है, कि अपने जो वीडियो है वो अंधेरे में भी अच्छे से शूट कर लेता है। तो आईसो मिनिमम 100 और मैक्स कम से कम 1600 रखो आप। और शार्पनेस मैंने मीडियम रखा हुआ है। कलर मैंने वाइब्रेंट रखा हुआ है। रॉ ऑडियो मैंने ऑफ कर रखा है, और विंड मैंने ऑटो कर रखा है, जो गोप्रो अपने अकॉर्डिंग ही उठा लेता है। शॉर्टकट्स में मैंने लोअर लेफ्ट में लेंस रखा हुआ है, लोअर राइट में मैंने जूम रखा हुआ है, और लोअर लेफ्ट में मैंने स्लोमो रखा है। ये मेरी अपनी अपनी सेटिंग है, आप अपने हिसाब से कर सकते हो। अपर राइट में हाइपर स्मूथ रखा हुआ है। तो ये थी मेरी गोप्रो की कुछ सेटिंग्स जो मैंने अपनी कर रखी है। बाकी तो मैंने ऑटो पे ही छोड़ रखा है, और दो चार चीजें जो मैंने गोप्रो में सेट कर रखी हैं, जैसे आईसो 100 और 1600 मैक्स पे मैंने कर रखा है। स्टैंडर्ड मैंने सेटिंग्स कर रखी हैं। तो आप भी गोप्रो की जो आप सेटिंग्स करना चाहते हो ना, तो नॉर्मल यही सेटिंग्स है, आप अपने गोप्रो पे कीजिए, और अपना बढ़िया सा व्यू है जो अपने व्यूवर्स को दिखाइए गोप्रो के थ्रू। और अपनी जो राइड्स होती हैं वो प्यारी प्यारी शूट कीजिए, और ऑडियो कैसे शूट करनी वो भी मैंने आपको बता दी थी। तो ये थी मेरी गोप्रो की कुछ सेटिंग्स और मेरा हेलमेट।
जो मैंने आपको सारा सेटअप बता दिया, माइक कैसे लगाना है, ऑडियो कौन सी आप ऑडियो के लिए आपको कौन सा माइक चाहिए, तो पूरी डिटेल्स मैंने आपको बता दी है। गोप्रो के बारे में भी बता दिया, ऑडियो के बारे में बता दिया, हेलमेट के बारे में बता दिया। तो बस ऐसे ही प्यार देते रहना, क्योंकि आपके प्यार के बिना हम लोग नहीं है। तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करना और वीडियो में बताना क्या आपको अच्छा लगा क्या बुरा लगा। मिलते हैं किसी नई वीडियो में नए दिन के साथ। और जय श्री राम, जय श्री बालाजी। मैं हूं आपका साहिल कमरा। बाय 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 बाय।